सभी साथियों को नमस्कार। मध्य प्रदेश मौसम की ताज़ा खबरों में दोस्तों आपका हार्दिक स्वागत है। साथियों, जैसा कि हमने आपको पिछली वीडियोज में अवगत कराया है, ठीक मिलती जुलती स्थिति पिछले 24 घंटों के दौरान मध्य प्रदेश के विभिन्न जिलों में नजर आई है। दरअसल दोस्तों, कई जिलों में भारी बारिश भी देखने को मिली है, जबकि दोस्तों कई जिलों में अभी भी मानसून नहीं पहुंचा है। लगभग दोस्तों एमपी के 40 जिलों में अभी मानसून नहीं पहुंचा है, जिसके कारण दोस्तों इन जिलों में 38% अभी तक कम बारिश रिकॉर्ड दर्ज हुई है। वहीं दोस्तों प्रदेश के कई जिले अभी भी ऐसे हैं जहां गर्मी और उमस का दौर बना हुआ है, जबकि दोस्तों कई जिले ऐसे हैं जहां आज भी भारी बारिश की पूर्व संभावना यानी अलर्ट जारी किया गया है। दरअसल दोस्तों आपको बता दें कि मध्य प्रदेश के मौसम में इस समय भारी उतार और चढ़ाव का दौर देखने को मिल रहा है। वहीं दोस्तों जिसके कारण कई जिलों में गर्मी और उमस का दौर बना हुआ है, तो दोस्तों कई जिले ऐसे हैं जहां कई जिलों में भारी बारिश, जहां 4 इंच या उससे अधिक वर्षा होने की पूर्व संभावना भी व्यक्त कर दी गई है। जबकि दोस्तों आपको बता दें कि मानसून एक जगह ठहरे रहने से लगभग 40 जिलों में मानसून नहीं पहुंचा है, जिसके कारण दोस्तों पिछली वीडियोज में भी कमेंट आए हैं कि सर हमारे यहाँ भारी बारिश कब देखने को मिलेगी। तो दोस्तों आपकी जानकारी के लिए बता दें कि आप वीडियो के अंत तक जरूर बने रहिएगा, क्योंकि दोस्तों इस चैनल के माध्यम से संपूर्ण मध्य प्रदेश के मौसम के बारे में आपको टाइम टू टाइम अपडेट कराया जाता है। दोस्तों आपको बता दें कि 24 जून को प्रदेश में मानसून ने एंट्री ली थी, तब से और अब तक दोस्तों 15 जिले ही मानसून ने कवर किए हैं। वहीं दोस्तों लगभग 40 जिलों में मानसून अभी नहीं पहुंच पाया है। वहीं प्रदेश की जून में अब तक हुई ओवरऑल कुल बारिश दोस्तों 38% कम है। इधर दोस्तों कई जिलों में भारी बारिश के कारण आपको बता दें तापमान में भी गिरावट दर्ज की गई है। प्रदेश के 5 बड़े शहरों में उज्जैन का अधिकतम तापमान दोस्तों सबसे कम 33.5 डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड दर्ज रहा है। वहीं इंदौर में 33.8 डिग्री, प्रदेश की राजधानी भोपाल में 34.6 डिग्री, जबलपुर में 38.3 डिग्री और ग्वालियर में दोस्तों 40.2 डिग्री तापमान पिछले 24 घंटों के दौरान रिकॉर्ड दर्ज हुआ है। प्रदेश में सबसे कम अधिकतम तापमान खंडवा में 30.1 डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड दर्ज किया गया है। वहीं खरगोन में 30.8 डिग्री, छिंदवाड़ा में 32.1 डिग्री, पंचमढ़ी में 32.6 डिग्री, रतलाम में 33.2 डिग्री, सिवनी में 33.4 डिग्री, तो दोस्तों रायसेन में 33.6 डिग्री तापमान पिछले 24 घंटों के दौरान रिकॉर्ड दर्ज हुआ है। वहीं बैतूल में 34 डिग्री और धार में 34.4 डिग्री तापमान सेल्सियस रहा। वहीं नौगांव में सबसे अधिक 40.4 डिग्री सेल्सियस तापमान रिकॉर्ड दर्ज किया गया है। मौसम विभाग के अनुसार दोस्तों 24 जून को प्रदेश में मानसून ने एंट्री किया था। 15 जिले अलीराजपुर, धार, इंदौर, हरदा, बैतूल, खंडवा, बुरहानपुर, खरगोन, बड़वानी, छिंदवाड़ा, पांडुना, सिवनी, बालाघाट, मंडला, डिंडोरी में दोस्तों मानसून की दस्तक की आधिकारिक घोषणा हो चुकी है। हालांकि इसके बाद दोस्तों मानसून एक ही जगह पर ठहर गया है। इस वजह से दिन और रात दोनों समय गर्मी का असर बढ़ गया है। खासकर ग्वालियर, चंबल, सागर और रीवा संभाग के शहरों में दोस्तों तापमान में बढ़ोतरी देखने को मिल रही है। प्रदेश में पिछले 5 दिनों से बारिश हो रही है। कई जिलों में दोस्तों 6 इंच से ज़्यादा बारिश दर्ज की जा चुकी है। इससे प्रदेश के कुल वर्षा आंकड़ों में तो दोस्तों सुधार हुआ है, लेकिन कई जिले अभी भी ऐसे हैं जहां दोस्तों गर्मी और उमस का दौर बना हुआ है। वहीं 1 जून से अब तक औसत 116.2 mm यानी 4.6 इंच बारिश होनी चाहिए थी, जबकि दोस्तों 71.7 mm यानी 2.8 इंच बारिश ही दर्ज की गई है, जो सामान्य से कम है। प्रदेश के पूर्वी हिस्से में सामान्य से 67% कम बारिश हुई है, जबकि दोस्तों पश्चिमी हिस्से में सामान्य से 10% कम बारिश रिकॉर्ड दर्ज की गई है। वहीं दोस्तों आपको बता दें कि प्रदेश के कम बारिश वाले जिले अनूपपुर, बालाघाट, छिंदवाड़ा, छतरपुर, दमोह, डिंडोरी, जबलपुर, कटनी, मैहर, मंडला, मऊगंज, नरसिंहपुर, निवाड़ी, पांडुना, पन्ना, रीवा, सागर, सतना, सिवनी, शहडोल, सीधी, सिंगरौली, टीकमगढ़, उमरिया, अलीराजपुर, बड़वानी, बैतूल, भिंड, दतिया, धार, देवास, गुना, ग्वालियर, हरदा, झाबुआ, खंडवा, खरगोन, मुरैना, नर्मदापुरम, रायसेन, राजगढ़, रतलाम, शिवपुरी, उज्जैन और दोस्तों विदिशा में औसत से कम बारिश अभी तक इन जिलों में रिकॉर्ड दर्ज हुई है या सामान्य बारिश इन जिलों में दर्ज की गई है। जबकि प्रदेश की राजधानी भोपाल, अशोकनगर, आगरमालवा, मंदसौर, नीमच, श्योपुर, बुरहानपुर, इंदौर, शाजापुर और दोस्तों सीहोर, इनमें दोस्तों औसत से ज़्यादा बारिश जून महीने में हुई है।
इनमें दोस्तों भोपाल में 6 इंच से ज़्यादा बारिश अब तक रिकॉर्ड की जा चुकी है। वहीं अलीराजपुर दोस्तों ऐसा ज़िला है जहां सबसे कम करीब 2 mm बारिश ही रिकॉर्ड दर्ज हुई है। लेकिन दोस्तों आपको बता दें कि आज देर रात तक भी प्रदेश के कई जिलों में भारी बारिश की पूर्व संभावना व्यक्त की है, जबकि दोस्तों आगामी 2 जुलाई तक प्रदेश के अलग अलग हिस्सों में आपको तेज मूसलाधार बारिश देखने को मिल सकती है। कौन कौन से जिलों में दोस्तों आज आपको देर रात तक भारी बारिश देखने को मिल सकती है, जबकि दोस्तों कौन कौन से जिलों में तेज मूसलाधार बारिश का अलर्ट 2 जुलाई तक जारी किया गया है। एक एक जिले एक एक स्थान के बारे में आपको संपूर्ण जानकारी से अवगत कराएंगे। लेकिन दोस्तों उससे पहले हम आपको बता दें कि जैसा कि आपको मालूम है, हमारे इस चैनल के द्वारा आपको मध्य प्रदेश के मौसम का पूर्वानुमान बताया जाता है। जैसे दोस्तों प्रदेश में भारी बारिश, ओलावृष्टि, चक्रवात, चेतावनी, सर्दी, गर्मी और आंधी तूफान की ताज़ा जानकारी इस चैनल के माध्यम से हम आपको टाइम टू टाइम अपडेट कराते रहते हैं। यदि दोस्तों आप भी हमारे इस चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हो तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस करके ऑन कर लीजिए, ताकि दोस्तों हमारे द्वारा जब भी मध्य प्रदेश के मौसम से संबंधित कोई दूसरा वीडियो डाला जाएगा तो इससे दोस्तों आपको तुरंत पता चल जाएगा। साथ में आप किस जिले, स्थान और शहर से ये वीडियो देख रहे हो तो दोस्तों कमेंट सेक्शन में जाकर अपने स्थान, शहर और जिले का नाम जरूर बताइए, ताकि हम आपके स्थान, शहर और जिले के मौसम से संबंधित ताज़ा जानकारी आपको सबसे पहले प्रोवाइड करा सकें। दरअसल दोस्तों मध्य प्रदेश के मौसम में भारी उतार चढ़ाव का दौर जारी है, जिसके कारण दोस्तों मध्य प्रदेश के अलग अलग हिस्सों में मौसम की अलग अलग प्रकार की गतिविधियां देखने को मिल रही हैं। वहीं दोस्तों आज देर रात तक भी प्रदेश के कई जिलों में भारी बारिश का ऑरेंज अलर्ट जारी किया है गया है, जिसके कारण दोस्तों इन जिलों में आज आपको देर रात तक भारी बारिश देखने को मिल सकती है। तो दोस्तों उन जिलों में शामिल जिले हैं उज्जैन, देवास, छिंदवाड़ा, पांडुना, मंडला और साथियों बालाघाट। यानी दोस्तों इन 6 जिलों में भारी बारिश का ऑरेंज अलर्ट देर रात तक जारी किया गया है, जिसके कारण दोस्तों इन 6 जिलों में देर रात तक भारी बारिश पड़ने की पूर्व संभावना है। वहीं प्रदेश की राजधानी भोपाल, रायसेन, सीहोर, राजगढ़, विदिशा, इंदौर, झाबुआ, अलीराजपुर, धार, बुरहानपुर, बड़वानी, खंडवा, खरगोन, रतलाम, आगर मालवा, शाजापुर, नर्मदापुरम, बैतूल, हरदा, ग्वालियर, शिवपुरी, गुना, अशोकनगर, जबलपुर, कटनी, नरसिंहपुर, सिवनी, डिंडोरी, रीवा, सतना, सीधी, सिंगरौली, मऊगंज, मैहर, शहडोल, उमरिया, अनूपपुर, सागर, पन्ना, दमोह, छतरपुर और दोस्तों टीकमगढ़ में गरज चमक के साथ बारिश होने की पूर्व संभावना है। यानी दोस्तों इन जिलों में देर रात तक गरज चमक के साथ बारिश होने की पूर्व संभावना देर रात तक व्यक्त की गई है, जबकि दोस्तों कुछ स्थानों पर आपको बिजली चमकने जैसी गतिविधियां भी देर रात तक इन जिलों में देखने को मिल सकती है। जबकि प्रदेश के ग्वालियर, श्योपुर, मुरैना, भिंड, दतिया, शिवपुरी, गुना, अशोकनगर, निगवाड़ी और दोस्तों टीकमगढ़ में कहीं कहीं देर रात तक हल्की वर्षा होने की पूर्व संभावना है। यानी दोस्तों इन जिलों में कहीं कहीं इक्का दुक्का स्थानों पर आपको हल्की बारिश देखने को मिल सकती है। आइए अब देख लेते हैं कि 30 जून को मध्य प्रदेश का मौसम कैसा रहेगा। तो दोस्तों 30 जून को प्रदेश के बैतूल, छिंदवाड़ा और पांडुना इन 3 जिलों में भारी बारिश का ऑरेंज अलर्ट 30 जून को जारी किया गया है। यानी दोस्तों इन 3 जिलों में 30 जून को आपको भारी बारिश देखने को मिल सकती है, जबकि भोपाल, रायसेन, सीहोर, राजगढ़, विदिशा, इंदौर, धार, निवाड़ी, टीकमगढ़, छतरपुर, दमोह, पन्ना, सागर, अनूपपुर, उमरिया, शहडोल, मैहर, मऊगंज, सिंगरौली, सीधी, सतना, रीवा, डिंडोरी, मंडला, बालाघाट, सिवनी, नरसिंहपुर, कटनी, जबलपुर, अशोकनगर, गुना, हरदा, नर्मदापुरम, देवास, शाजापुर, आगर मालवा, उज्जैन, खरगोन, खंडवा, बड़वानी और दोस्तों बुरहानपुर में आंधी के साथ बारिश होने की पूर्व संभावना 30 जून को इन जिलों में जारी की गई है। यानी दोस्तों इन जिलों में आपको 30 जून को आंधी के साथ बारिश देखने को मिल सकती है, जबकि ग्वालियर, श्योपुर, मुरैना, भिंड, दतिया, शिवपुरी, नीमच, मंदसौर, रतलाम, झाबुआ और दोस्तों रतलाम में कहीं कहीं इक्का दुक्का स्थानों पर आपको हल्की मध्यम प्रकार की बारिश देखने को मिल सकती है। आइए दोस्तों अब देख लेते हैं कि 1 जुलाई को मध्य प्रदेश का मौसम कैसा रहेगा। तो दोस्तों 1 जुलाई को प्रदेश के हरदा, बैतूल में अति भारी बारिश का ऑरेंज अलर्ट जारी किया गया है, जिसके कारण दोस्तों निचले इलाकों में इन जिलों में आपको जलभराव जैसी समस्या देखने को मिल सकती है। वहीं दोस्तों देवास, सीहोर, नर्मदापुरम, छिंदवाड़ा और पांडुना में भारी बारिश का अलर्ट 1 जुलाई को जारी किया गया है, जिसके कारण दोस्तों 1 जुलाई को इन जिलों में आपको भारी बारिश देखने को मिलेगी। वहीं दोस्तों निवाड़ी, टीकमगढ़, छतरपुर, दमोह, पन्ना, सागर, अनूपपुर, उमरिया, शहडोल, मैहर, मऊगंज, सिंगरौली, सीधी, सतना, रीवा, डिंडोरी, मंडला, बालाघाट, सिवनी, नरसिंहपुर, कटनी, जबलपुर, अशोकनगर, गुना, शिवपुरी, दतिया, भिंड, मुरैना, श्योपुर, ग्वालियर, शाजापुर, उज्जैन, खरगोन, खंडवा, बड़वानी, बुरहानपुर, धार, अलीराजपुर, झाबुआ, इंदौर, विदिशा, राजगढ़, रायसेन और दोस्तों भोपाल में
आंधी के साथ बारिश आने की पूर्व संभावना 1 जुलाई को जारी की गई है। यानी दोस्तों 1 जुलाई को इन जिलों में आपको आंधी के साथ वर्षा देखने को मिल सकती है, जबकि नीमच, मंदसौर, रतलाम और आगर मालवा में दोस्तों इक्का दुक्का स्थानों पर हल्की मध्यम प्रकार की बारिश 1 जुलाई को देखने को मिल सकती है। ये दोस्तों अब देख लेते हैं कि 2 जुलाई को मध्य प्रदेश का मौसम कैसा रहेगा। तो दोस्तों 2 जुलाई को प्रदेश के भोपाल, राजगढ़, विदिशा, इंदौर, झाबुआ, अलीराजपुर, धार, बड़वानी, खरगोन, उज्जैन, नीमच, मंदसौर, रतलाम, आगरमालवा, शाजापुर, देवास, ग्वालियर, श्योपुर, मुरैना, भिंड, दतिया, शिवपुरी, गुना, अशोकनगर, कटनी, पांडुना, मंडला, डिंडोरी, रीवा, सतना, सीधी, सिंगरौली, मऊगंज, मैहर, शहडोल, उमरिया, अनूपपुर, पन्ना, छतरपुर, टीकमगढ़ और दोस्तों निवाड़ी में आंधी के साथ बारिश होने की पूर्व संभावना है। यानी दोस्तों इन जिलों में 2 जुलाई को आंधी के साथ वर्षा होने की पूर्व संभावना बनती नजर आ रही है। जबकि प्रदेश के नर्मदापुरम, बैतूल, छिंदवाड़ा और पांडुना में दोस्तों 2 जुलाई को अति भारी बारिश का ऑरेंज अलर्ट जारी किया गया है। यानी दोस्तों इन 4 जिलों में अति भारी बारिश की पूर्व संभावना 2 जुलाई को है। वहीं प्रदेश के बुरहानपुर, खंडवा, हरदा, सीहोर, भोपाल, रायसेन, सागर, दमोह, जबलपुर, नरसिंहपुर, सिवनी और बालाघाट में दोस्तों भारी बारिश का अलर्ट जारी किया गया है। यानी दोस्तों इन जिलों में 2 जुलाई को आपको भारी बारिश देखने को मिल सकती है। फिलहाल तो दोस्तों 2 जुलाई तक इस प्रकार की मौसम की गतिविधियां ही बनती नजर आ रही हैं। लेकिन दोस्तों यदि फिर भी मध्य प्रदेश के मौसम में कोई अन्य प्रकार का बदलाव होता है या भारतीय मौसम विभाग द्वारा मध्य प्रदेश के मौसम को लेकर कोई अन्य प्रकार की नई और कोई ताज़ा जानकारी या चेतावनी जारी की जाती है, तो दोस्तों सबसे पहले वो जानकारी या चेतावनी इसी चैनल के माध्यम से आप तक पहुंचा दी जाएगी। मिलते हैं दोस्तों एक नई और बड़ी जानकारी के साथ नए वीडियो में। अगर दोस्तों वीडियो आपके लिए उपयोगी हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। मिलते हैं साथियों एक नई और बड़ी जानकारी के साथ नए वीडियो में।